हेलो गाइस, आज हम गए थे hyundai के शोरूम में अपनी कार सर्विस कराने के लिए। और ज़्यादा कुछ वहाँ पे हम रिकॉर्ड कर नहीं पाए क्योंकि टाइम ही ऐसा था कि उनको मिल नहीं पा रहा था। तो छोटी छोटी जो क्लिप्स हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं। ये हमारी गाड़ी का स्पार्क प्लग भी ख़राब हो गया था तो ये सब चेंज हुआ है। बाकी बस यही सब था। धीरे धीरे हम गए थे, आज सुबह गाड़ी की सर्विस वर्विस सब हमने करा ली है। वहाँ पे हमें चाय वाय मिली थी, हमने चाय वाय भी टेस्ट करी, लेकिन ज़्यादा कोई अच्छा स्वाद था नहीं, लेकिन ठीक है, ओके ओके था, हमने पी ली थी। फिर इसके बाद हमारी गाड़ी यहाँ से गायब हो गई थी। हमने वही ढूंढी कि गाड़ी हमारी कहाँ चली गई है। फिर हम स्पॉट कर ली कि हमारी गाड़ी बहुत दूर खड़ी है। फिर ये गाड़ी हमारी एकदम रेडी होकर चमचमा रही थी। फिर हेलो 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 नमस्कार दोस्तों, हम लोगों ने गाड़ी की सर्विस करा ली है। जैसे कि आप लोगों ने अभी आगे के पहले की वीडियो में देखा होगा, तो हमने गाड़ी की सर्विस करा ली है। और बस अभी जस्ट सर्विस करा के मिली है, देख सकते हैं एकदम पूरा मैट वेट में सब लगा हुआ के दिया हुआ है। अभी सब चीज़ करा वरा के दी है। देखिए अब चल रहे हैं अभी यहाँ से, इसका अलाइनमेंट वगैरह चेक कर रहा हूँ अभी कि सर्विस कराने का कुछ वो हुआ कि नहीं मुनाफा। बाकी भी चल रहे हैं, यहाँ से भी निकले हैं। उनको मैं मैं आपको बिल भी दिखा देता हूँ कि अब की बार हमारी गाड़ी का बिल कितना बना है। वैसे अब की बार बहुत टाइम बाद मैंने सर्विस कराई है। इनका बिल है इसमें तो ये नहीं, मैं आपको दूसरी जगह पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 6,884 रुपीज़ का ये हुआ है। और इसके अलावा भी एक और हमारा खर्चा हुआ है, जो कि वो है कहते हैं ना एक मिनट मैं आपको बाहर से भी दिखा देता हूँ। गाड़ी लग कैसी रही है, बाहर से भी आप देख लोगे तो पता लग जाएगा कि सर्विस कराने का क्या मुनाफा होता है। तो ज़्यादा कोई फ़र्क आया नहीं है, लेकिन ठीक है, साफ़ सुथरी गाड़ी हो चुकी है हमारी। अब यहाँ से हमें कल भी कहीं जाना है, यहाँ से इसके लिए हम लोग अभी रेडी हो रहे हैं। गाड़ी सर्विस हो चुकी है, जिससे मेन जो सारा कंसर्न है वो गाड़ी का होता है कि गाड़ी से मेन जाना है। तो हम लोग चल रहे हैं, अब घर चल रहे हैं यहाँ से। अभी घर चल के आपको दिखाते हैं कि आगे भी और क्या क्या पैकेजिंग करेंगे हम लोग। और फिर पैकिंग करेंगे हम लोग। और कल जहाँ तक कहीं हम लोग को जाना है उसको भी हम आपको वीडियो में रिवील करेंगे आगे कहाँ जाना है। बाकी चलिए घर पहुँच करके फिर उसके बाद आपको और अपडेट देते हैं कि कहाँ हमें जाना है और क्या करना है। नमस्कार दोस्तों, तो अब हम लोग जा रहे हैं गाइस, कहते हैं क्या करने जा रहे हैं। हाँ, अब हम लोग जा रहे हैं हेयर कट लेने, और थोड़ा सा सामान वामान भी बाहर से मेरे को फिर से ख़रीदना है, तो उसके लिए हेयर कट वगैरह हमने ले लिया है, आप लोग देख सकते होंगे। बाकी अभी मतलब जस्ट नहा वहा के निकले हैं, तो ज़्यादा अच्छे समझ में नहीं आ रहा होगा कि कहते हैं क्या हेयर कट है। बाकी कल सुबह आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। बाकी अब निकले हुए हैं, अब हम जा रहे हैं गाड़ी में तेल डलाने, और तेल वेल डलाने के बाद फिर हम लोग पूरा प्रिपेयर होंगे। और फिर आपको बताता हूँ अभी कि कहते हैं हम लोग आखिर जा कहाँ रहे, जिसकी इतनी प्रिपरेशन चल रही है, क्योंकि अभी आप लोगों को पता नहीं कि हम लोग असली में ये सारी चीज़ें कहाँ की कैसे है। एक से लाइट भी जला देता हूँ, कैसे कहाँ की ये सब चीज़ें हैं। वैसे आप लोगों को ज़्यादा आइडिया नहीं है, तो हम चल रहे हैं। अभी आपको सारी एक एक चीज़ें अभी बताएंगे। पेट्रोल डलवाना स्टार्ट हो चुका है गाड़ी। तो हमने तेल गाड़ी में डला लिया है। तेल हमारी गाड़ी में आया है अप्रॉक्सीमेटली, देख रहे हैं आप लोग, फुल हमने कराई है। 730 की रेंज आई है गाड़ी हमारे। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारे वो क्या हुआ है, एक सेकेंड। हाँ, और हमारी जो वो है, हमने डलाया कितने का हमारी ग्रैंड आइटन में, इसमें तेल कितना आया है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकेंड बस। तो इसमें आया है 3,600 रुपये का पेट्रोल, जो कि मैंने ऑटो कट के ऊपर डलाया था, क्योंकि Hyundai की गाड़ियों में ऑटो कट से ज़्यादा भी पेट्रोल आ जाता है। तो मैंने ऑटो कट के ऊपर ही डलाया, क्योंकि क्या है कि ऑटो कट तक जब डलाओ तो वो पता ही नहीं लगता कि कब तेल ख़त्म हो जाता है। उसको स्टार्ट करते साथ ही जान लो मेरे ख्याल से 200 किलोमीटर के अंदर उसकी फ्यूल के जो पॉइंट्स होते हैं गिरने लग जाते हैं। इसलिए उसको ना गिरे, इसके लिए हमने उसको ऐसे सेट करा है कि वो गिरेगा भी नहीं, ना उसमें और कोई झमेला होगा। बाकी हाँ, तो हम लोग जा कहाँ रहे हैं, तो यस, हम लोग जा रहे हैं जहाँ का अगर आप लोगों ने बहुत नोटिस करा होगा तो हमारी कार का नंबर है, वो है अयोध्या, क्योंकि हम रहने वाले अयोध्या के हैं। और अयोध्या ही हमारा मतलब होम टाउन पड़ता है। यहाँ नोएडा में तो हम लोग पढ़ाई वढ़ाई के लिए रहते हैं, तो जैसे टाइम पे ऐसे फेस्टिवल आया तो हम लोग वापसी अयोध्या जाते रहते हैं। तो अब जैसे अभी दिवाली है तो वहाँ पे अयोध्या में कुछ काम वाम भी है, उसके बाद दिवाली भी आ रही है, तो सबने डिसाइड करा कि हाँ ठीक है चलो हम लोग अयोध्या चलते हैं आपकी बार। तो हम
लोग, इसीलिए कल हम लोग सुबह सुबह निकलेंगे। आज 15 है, कल हम लोग निकलेंगे 16 को। और क्या कहते हैं, जा रहे हैं अयोध्या, तो यहाँ से जाएंगे मस्त। और हम 5 लोग जा रहे हैं, तो बस बाकी कल निकलेंगे। कल आपको पूरा ट्रिप दिखाएंगे कि कैसे कैसे हम लोग गए, क्या क्या रास्ता है, कैसे है। रास्ता तो सबको पता ही होता है, वैसे जिनको नहीं पता उनको हम रास्ता भी दिखा देंगे कि रास्ता कैसे है यहाँ से जाने का। बाकी बस यही सब है। बाकी अब निकलते हैं। आज के लिए जहाँ तक है यही ब्लॉग का एंड होगा शायद से, क्योंकि इसके बाद अभी और दिखाने के लिए कुछ है नहीं। वही पैकिंग वगैरह है, वो भी अगर मेरे को टाइम मिलेगा तो हम पैकिंग भी दिखाएंगे। और बाकी बस चलते हैं, अब मिलते हैं। और लेट्स सी, अगर आगे कुछ दिखाने वाला होगा तो ठीक है, वरना फिर यहीं पे हम वीडियो को एंड कर देते हैं। बाकी ये देखिए ट्रैफिक जैम, अभी पहला दूसरा टाइम है तो इसलिए ज़्यादा आइडिया नहीं है। ये देखिए ट्रैफिक जैम हमारे यहाँ ऐसे ही लग जाता है। यही सब दिक्कत है हमारे सेक्टरों में कि थोड़ा सा से 1-2 गाड़ी रुकी और ट्रैफिक जैम होने लग जाता है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। दिवाली की प्रिपरेशन सबने कर रखी है अपने अपने हिसाब से। ये कितनी मस्त लग रही है। वैसे आप लोग को दिखाएंगे नहीं ज़्यादा, नहीं फिर घर वर भी पता लग जाएगा कि कहाँ पे रहते हैं। बस बाकी ठीक है गाइस, यही सब है। बाकी अब आपको हम कहते हैं कल के वीडियो में हम मिलते हैं आपसे। और कल आपको दिखाते हैं कि हम लोग कहाँ कहाँ के लिए निकले, कैसे कैसे निकले, कब निकले, कहाँ निकले, कैसे निकले, और कैसी रहती है हमारी जर्नी कल की, ये पूरी आपको कल की वीडियो में दिखेगी। तो प्लीज़ डू शेयर, लाइक, सब्सक्राइब टू द चैनल, जिससे आप कल वापसी से देख पाओ कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, वो सारी चीज़ें। तो चलिए आप लोगों से अब अगली वीडियो में मिलते हैं। शब खैर, बाय बाय।